लो जी, इस बार रेनी सीजन आ गया मई में ही। अप्रैल सर्दियों के बाद सीधा रेनी सीजन। चलो नहाओ नहाओ नहाओ। सर्दी के बाद तो गर्मियाँ आती हैं। गर्मियाँ नहीं आई इस बार, सीधा रेनी सीजन। काको कैसा लग रहा है? घबराई सी लग रही है उसको, डर है ना तूफान में उड़ ना जाए उसका घोंसला। वो देख तभी भाग रही है इधर उधर बेचारी। चलो चलो। मनु, आपने नोटिस किया बारिश क्यों आई है? हम सभी ने रेड और पिंक डाला हुआ है। हाँ, आपने भी रेड, उसने भी रेड, इसने पिंक, मैंने भी रेड एंड पिंक।